A very warm welcome to all my CA Foundation students. Guys, I am so proud of your efforts. You are all doing very well. आपके marks भी अच्छे आ रहे हैं, आप comment section में लिख रहे हो. I can see the improvement and you are all going in the right direction. ठीक है, चलो आज हमने partnership unit 1 की शुरुआत करनी है. I hope आपने paper solve किया होगा, तो जल्दी से solution discuss कर लेते हैं. 15 मार्क्स का पेपर था, 25 मिनट्स दिए थे मैंने आपको. सबसे पहला क्वेश्चन था ऑन डिस्टिंग्विश बिटवीन पार्टनरशिप एंड जॉइंट स्टॉक कंपनी. सो आई हैव रिटन द हेड पॉइंट्स एंड इफ यू हैव रिटन एनी 5 सो यू कैन गिव मार्क्स अकॉर्डिंगली, बट रिमेंबर नेवर गिव योरसेल्फ फुल मार्क्स. ठीक है, अगर वर्ड टू वर्ड करेक्ट है, सब कुछ अच्छा लिखा है, आपने करेक्ट लिखा है, तो भी एक मार्क कम ही देना. ठीक है, सो सेपरेट लीगल आइडेंटिटी, अगर आपने ये सब पॉइंट्स लिखे हैं, सो यू कैन चूज एनी 5 एंड गिव योरसेल्फ मार्क्स. सो इन केस ऑफ पार्टनरशिप देयर इज नो सेपरेट लीगल एंटिटी कंपनी, देयर इज लायबिलिटी इन पार्टनरशिप जॉइंट सेवरल अनलिमिटेड, कंपनी इज लिमिटेड लायबिलिटी. परपेचुअल सक्सेशन नॉट एन्जॉयड बाय पार्टनरशिप बट एन्जॉयड बाय कंपनी. मिनिमम मैक्सिमम नंबर पार्टनरशिप मिनिमम 2, मैक्सिमम 50. ओके, 50 है. कंपनी में प्राइवेट एंड पब्लिक की आप अलग लिखोगे. प्राइवेट में मिनिमम 2, मैक्सिमम 200. पब्लिक मिनिमम 7, मैक्सिमम देयर इज नो लिमिट. ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट पार्टनरशिप इट इज़ विद द कंसेंट ऑफ अदर पार्टनर्स. कंपनी इफ इट्स अ पब्लिक कंपनी देयर इज फ्री ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट. म्यूचुअल एजेंसी एग्जिस्ट्स इन पार्टनरशिप, नो म्यूचुअल एजेंसी इन केस ऑफ कंपनी. Distribution of profit is in the profit sharing ratio and company distribution is in the form of dividend. Management, it is managed by partners. Company is managed by board of directors. Audit, not compulsory in partnership, but yes, it is mandatory. Statutory audit is mandatory in case of company. Okay, so if you have written all that, you can give yourself marks. Isme se koi bhi 5 points. Can a minor be admitted as a partner? Ideally no, but yes under certain circumstances. So what are the conditions? सबसे पहले आप लिखोगे whether minor can be admitted as a partner or not. No, prima facie no. Agreement with minor is void ab initio. You can write down the case law Mori BB versus Dharmodas Ghosh. You cannot enter into contract with minor and partnership is the result of an agreement. माइनर एग्रीमेंट नहीं कर सकता और पार्टनरशिप तो एग्रीमेंट से ही बनती है ना, पार्टनरशिप डीड. सो इफ माइनर कैन नॉट एंटर इनटू पार्टनरशिप, माइनर कैन नॉट एंटर इनटू एनी एग्रीमेंट फॉर पार्टनरशिप, ही कैन नॉट बिकम अ पार्टनर. ये बेसिक है. हाउ एवर ही मे बिकम अ पार्टनर विद द कंसेंट ऑफ ऑल द पार्टनर्स इफ द एडमिशन इज फॉर द बेनिफिट ऑफ द फर्म. And there must be an existing partnership before the admission of a minor. It means minor can be admitted only in an existing firm. You cannot form a partnership with a minor. Partnership existence mein hoga, tabhi aap minor ko as a partner le sakte ho. Now, marking scheme kaise hogi? Dekho, 5 marks ka question hai. Maine aapko sirf main points diye hain, is pe aapko elaborate karna hai. Okay? If you have written the introduction, give yourself 1 mark. अगर आपने conditions बराबर से लिखे हैं कि consent होना चाहिए, benefit of the firm होनी चाहिए, partnership must be in existence, ये सब लिखा है, give yourself 2 marks. मोहरी बीबी versus धर्मोदास घोष, ये case law आप लिखोगे तो बहुत अच्छा होगा. Yes, it will give you an edge over other students. What are the rights and duties of a minor partner? वैसे तो rights ही आएंगे यहाँ पर. Rights is he is entitled to share in the profits and property as may be agreed upon. तो जितना minor के साथ हमने agreement किया है, उतना उसको profit और property का share मिल जाएगा. Suppose हम उसे उसके property या profit का share नहीं दे रहे, then minor can file a suit if he is not given his share of profit. लेकिन वो केस तभी कर सकता है when he decides to leave the firm, sever from the firm. He has the right to access, inspect, take copies of the books of accounts. लेकिन ये right उसको बाकी books के लिए नहीं है. अगर ये सब आपने properly लिखा है, give yourself 2 marks. Okay? The third question is very simple question.
राइट अ नोट ऑन ड्यूरेशन ऑफ पार्टनरशिप. लगता बहुत सिंपल है बट स्टूडेंट्स ना ये दोनों पॉइंट्स में डिस्टिंग्विश करते समय थोड़ी थोड़ी मिस्टेक करते हैं, इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन यहाँ पर डाला है. अच्छा, ड्यूरेशन के हिसाब से इट मे बी आइदर पार्टनरशिप एट विल या फिर पर्टिकुलर पार्टनरशिप. पार्टनरशिप एट विल मतलब, विल मतलब अपनी मर्जी. हम अपनी मर्जी से रिटायर भी हो सकते हैं, हम अपनी मर्जी से डिसोल्यूशन भी कर सकते हैं. कोई टर्म फिक्स्ड नहीं है, जब मर्जी होगी तब तक बिजनेस करेंगे. सो ड्यूरेशन इज नॉट फिक्स्ड. दिस पार्टनरशिप इज फॉर एन इनडेफिनेट पीरियड टिल इट इज वाउंड अप. सॉरी, टिल इट इज डिसॉल्व. वाउंड बाइंडिंग ऑफ द कंपनी में होगा, टिल इट इज डिसॉल्व. सच पार्टनरशिप कैन बी डिसॉल्व बाय एनी पार्टनर, कोई भी अपनी मर्जी से, विल से, बाय गिविंग अ नोटिस इन राइटिंग ऑफ हिज इंटेंशन टू ऑल द अदर पार्टनर्स टू डिसॉल्व द फर्म. तो अभी मार्क्स कैसे दोगे? 5 मार्क्स का क्वेश्चन है. 2 मार्क्स फॉर राइटिंग पार्टनरशिप एट विल, ये दोनों पॉइंट्स अगर आपने लिखे हैं तो 2 मार्क्स दे दो. पर्टिकुलर पार्टनरशिप 3 मार्क्स अगर आपने ये सारे पॉइंट्स लिखे. पर्टिकुलर मीन्स इट इज फॉर्म फॉर अ फिक्स्ड पीरियड ऑफ टाइम और फॉर अ पर्टिकुलर वेंचर. वेंचर खत्म, पार्टनरशिप खत्म. टाइम खत्म, पार्टनरशिप खत्म. ओके, लेकिन मुझे तो बाद में भी कंटिन्यू करना है, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है इसमें. अगर आप टर्म या फिर वेंचर खत्म होने के बाद भी कंटिन्यू करते हो, देन इट बिकम्स पार्टनरशिप एट विल. अच्छा, मुझे पर्टिकुलर पार्टनरशिप टर्म या वेंचर के पहले डिसॉल्व करनी है, पहले डिसॉल्व करनी है, देन इट कैन बी डिसॉल्व विद द म्यूचुअल कंसेंट ऑफ ऑल द अदर पार्टनर्स. ओके, सो स्टूडेंट्स, ये था आपका आज का पेपर डिस्कशन. नेक्स्ट आप पढ़ोगे यूनिट 2. यूनिट 2 थोड़ा सा लेंदी है लेकिन मैनेजेबल है. ठीक है, तो यूनिट 2 के लिए हम कल मिलेंगे इवनिंग 7 o'clock. मोस्ट ऑफ द कॉन्सेप्ट्स आपने 12th स्टैंडर्ड में कर लिए होंगे. सो टुमोरोज टास्क इज यूनिट 2 ऑफ पार्टनरशिप. ठीक है, सो आई विल मीट यू टुमोरो. बट बिफोर दैट सब्सक्राइब कर लो अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो. एंड इफ़ यू आर लाइकिंग द वे आई प्रेजेंट द आंसर्स, इसमें आपको और डिटेल चाहिए, देन यू कैन बाय माय ई बुक एंड द लिंक इज मेंशन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स.